मामले में भेजना है भेजो। उमर बिन साद ने मुल्क शाम के एक नामी ग्रामी पहलवान अरज़क से कहा, तुम इसके मुकाबले में जाओ। अरज़क ने बड़े गुरूर से कहा, इस बच्चे के मुकाबले में जाना मेरी तौहीन है, मैं हरगिज़ नहीं जाऊंगा। इब्न साद ने कहा कि इसे बच्चा न समझो, ये हसन का बेटा और फ़ातेह खैबर का पोता है। 3 दिन का भूखा प्यासा है, मगर इसका मुकाबला करना अभी भी आसान नहीं है। अरज़क ने कहा, कुछ भी हो मैं तो नहीं जाऊंगा, अलबत्ता अपने 4 बेटों में से बड़े बेटे को भेज देता हूँ। अभी 1 मिनट में इसका सर काट कर वो ले आएंगे। अरज़क का बड़ा बेटा आपके मुकाबले में आया, आपने उसका मुकाबला किया और चंद मिनटों में उसको तड़पा कर रख दिया और उसकी तलवार उठा ली। अरज़क का दूसरा बेटा अपने भाई को खाको खून में तड़पता देखकर गुस्से में भरा हुआ हज़रत कासिम के सामने आ खड़ा हुआ। आपने पहले ही वार में उसे भी जहन्नुम में पहुंचा दिया। अब उसका तीसरा भाई इंतहाई गैज़ो गज़ब में आया और गालियां बकने लगा। आपने फरमाया, हम गालियों का जवाब गालियों से नहीं देते कि ये अहले बैत और नबूवत की शान के ख़िलाफ़ है, अलबत्ता तुझे भी तेरे ही भाइयों के पास मैं जहन्नुम में पहुंचा देता हूँ। ये कहकर हज़रत कासिम ने उसके कंधे पर ऐसा वार किया कि वो मुंह के बल ज़मीन पर गिर गया। फिर दूसरा वार उसके सर पर ऐसा किया कि उसका सर तन से जुदा हो गया। जब हाशमी ने अरज़क के 4 बेटों को जहन्नुम रसीद कर दिया तो अरज़क का सारा गरूर खाक में मिल गया। वो गुस्से में हाँफता और काँपता हुआ मैदान जंग में आया और जिनके मुकाबले में आना वो अपनी तौहीन समझता था, अब उन्हीं से लड़ने पर मजबूर हो गया। हाथी की तरह चिंगाड़ता और शेर की तरह धाड़ता मैदान में आया और हज़रत कासिम को ललकारा कि लड़के तैयार हो जाओ, अब मौत तुम्हारे सर पर आन खड़ी है। हज़रत कासिम ने फरमाया, अरज़क होश की दवा कर तू, औरों के लिए ताकत का पहाड़ होगा, लेकिन हाशमी बहादुरों को तूने कभी नहीं देखा होगा। हमारी रगों में तो शेर खुदा हज़रत अली का खून है, तू हमारे सामने कोई हैसियत नहीं रखता। अरज़क आग बबूला हो गया और हज़रत कासिम पर नेज़े से उसने हमला कर डाला। आपने इसके वार को बेकार कर दिया। फिर आपने अपने नेज़े से वार किया जो खाली किया। फिर दोनों तरफ तलवारें चलने लगीं। अचानक हज़रत कासिम ने इरशाद फरमाया, ए अरज़क, तू अपने आप को इतना बहादुर समझता है, लेकिन मेरे मुकाबले में आकर लड़ाई के तू सब गुर भूल चुका है। अपने